अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की नई वीडियो के साथ मैं आपको बताता हूँ टोयोटा यारिस है, ये जो न्यू मॉडल आया है। खैर मॉडल तो पुराना है, कुछ माइनर चेंजिंग हुई है, बम्पर वम्पर्स की सारी चीज़ें कुछ चेंज हुई है। तो मैं आपको बताता हूँ, ये गाड़ी मेरे पास आई है। इसमें आप शोर देख रहे हैं, बिल्कुल एक अजीब सा शोर है, जैसे कि बहुत ही ख़तरनाक किस्म का कोई इंजन में कोई चीज़ टूट रही है। ये देखें आप, इसे कहते हैं हम इंजन नॉकिंग। ठीक है, तो गाड़ी बहुत कम माइलेज में है और ऐसा नहीं है कि गाड़ी का इंजन ख़राब है, गाड़ी ये नॉकिंग कर रही है। अब इस नॉकिंग से हमें ये कुछ चीज़ें मिली है। देखें कि गाड़ी हीटअप भी हुई है, उसकी वजह से किसी ने इसका रेडिएटर कैप खोला है तो ये फ्लश हुआ है उसका पानी पूरे इंजन में। तो इसको हम चेक करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले इसमें लगाते हैं लाउंज, या हम लगाते हैं अपना आईटी स्कैनर लगाते हैं, हम उसको चेक करेंगे। अच्छा, हमने जब इसमें चेक किया तो हमें पता लगा कि इसमें मिस फायर तो हमें ऐसा कुछ भी नहीं मिल रहा। लेकिन बहरहाल हमने इसके स्पार्क प्लग खोले, क्योंकि आपको पता है कि हमारे पास एयर फ्यूल मिक्सचर अगर सही नहीं होगा, हमारे पास अगर स्पार्क और टेम्परेचर और ऑक्सीजन सही नहीं होगी तो हमारे पास मिस फायर का ख़तरा ज़्यादा होगा। तो हमने इसके स्पार्क प्लग जब खोल के चेक किए तो हमें अंदाज़ा हुआ कि ये कंबस्शन सही नहीं कर रहा। हमें आखिरकार इसका जो मिला वो हमें मिला इसका जो फ्यूल, उस फ्यूल के अंदर डीज़ल मिला हुआ था। अब आप ये सोच रहे होंगे कि पेट्रोल गाड़ी में डीज़ल किसने डाल दिया, तो बिल्कुल ऐसा ही सवाल हमने भी किया, लेकिन वो गलती से पंप वाले ने डीज़ल मिक्स कर दिया था इस गाड़ी में। अब हमने ये फ्यूल निकाला, जब हमने फ्यूल निकाल के हमने अपने पास फ्यूल एक बोतल में डाल के इसको कंपेयर करा, इसी कंपैरिजन में हमें पता लगा कि इसके कलर में भी काफ़ी फ़र्क है और इसके जो स्मेल है उसमें भी काफ़ी फ़र्क है और इसकी परफॉर्मेंस भी नहीं है। तो ये थी हमारी एक गाड़ी के अंदर एक इशू था, वो हमने हल किया। ये मैं अभी इसको स्टार्ट कर रहा हूँ, ये मैंने स्टार्ट कर दी है। एक स्टार्टिंग अलग ही एक परफॉर्मेंस बता रही है कि गाड़ी स्टार्ट हुई है। जैसे कि आपको पता है टोयोटा यारिस 1.3 1300 सीसी इंजन है, स्मूथली इंजन है, लो परफॉर्मेंस है बट अच्छा इंजन है। ये देख रहे हैं बिल्कुल स्मूथ हो गई है। हमने इसका फ्यूल टैंक साफ़ करा और फ्यूल हमने इसका चेंज कर दिया है। उसके साथ साथ काफ़ी बंदों ने बोला कि इसका रिव्यू भी करवाएं। तो ये टोयोटा यारिस 1.3 जो कि माइनर चेंजिंग पे आई है, इसमें आप सबसे पहले देखेंगे कि इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि हम कॉम्बिनेशन मीटर कहते हैं, जिससे मीटर कहते हैं, वो मीटर एक इन्होंने एक लवली टाइप का बनाया हुआ है और चेंज कर दिया है। उसके साथ साथ इतनी कोई ख़ास चीज़ें अंदर चेंज नहीं हुई मीटर के अलावा। और उसके साथ हम आगे की तरफ आएंगे फ्रंट रिव्यू पे। तो सबसे पहले जो इसमें बहुत ही वीआईपी लगती हैं वो इसके हेडलाइट्स लगती हैं, बिल्कुल एक स्पाइडर शेप दिया हुआ इन्होंने। उसके साथ साथ इन्होंने डे रनिंग लाइट भी दे दी है। ये देखें ब्लैक शेड बहुत ही आउट लुकिंग लग रहा है इसके साथ। और जो कि फॉग लाइट्स हैं, बेहतरीन किस्म की फॉग लाइटें लग रही हैं। इनका जो आगे का फ्रंट का जो शो है बहुत ही बेहतरीन बना है। अगर आप पिछले यारिस को देखें, एजीएस की बैटरी दे दी है इन्होंने, जो कि पहले छोटी बैटरी थी, बड़ी बैटरी दे दी है। उसके साथ साथ आप अगर इसके अलार्म पे आएँ तो उनके अलार्म भी एक स्पाइडर शेप लुक दे रहे हैं और इनका टायर का साइज़ वही सेम ही है। और मतलब कि इसके साथ बहुत ही ज़्यादा सूटेबल लग रहे हैं ये वाले अलार्म, अच्छे अलार्म दिए हैं। इसके साथ साथ हम आपको बताएं कि साइड स्कर्ट जो कि आप देखते होंगे लोकल मार्केट में लगाते थे लोग, अब इन्होंने साइड स्कर्ट दिए हैं बहुत ही आला क्वालिटी के फ़ौरन नहीं निकलते, अच्छे क्वालिटी के साइड स्कर्ट हैं। उसके साथ साथ जो यार इसमें मेन इशू था कि यार हॉर्न बिल्कुल रक्शे वाला लगाया हुआ है इसमें। तो आप देखें एक हॉर्न तो मैं आपको दिखा चुका हूँ, ये रहा। लेकिन प्लस पॉइंट ये इन्होंने इसके साथ एक और हॉर्न भी लगा दिया है, जो कि आपकी गाड़ी की जो हॉर्न है वो ताकि थोड़ा सा चेंज हो पुराने मॉडल से। तो काफ़ी उसमें कंप्लेन थी, एक और रन से कुछ नहीं होता, 2 रन लगाए पाकिस्तान है। तो उसके साथ साथ आप ये देखें रेयर जो इनका शो है, जो रेयर बम्पर टेल लाइट्स बहुत ही आउटलुकिंग। साथ में ये देखें जो क्लियरेंस सोनर सेंसर हम कहते हैं, जो कि सेफ्टी के लिए हमारे के रिवर्स में पहले ही बीप बज जाए लगने से पहले, रिफ्लेक्टर, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की इन्होंने चीज़ें दी है। लास्ट में आपको दिखाऊंगा कि रेडियो एंटीना उन्होंने बहुत ही आउटलुकिंग दे दी है। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।